और ना ये देखो प्यारे बच्चों, ये तो ढेर सारे नए नए खिलौने हैं। ये देखो, ये तो गुड़िया रानी है। गुड़िया रानी, तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? ये तो कितने प्यारे प्यारे इसने कपड़े पहने हुए हैं। ये देखो, बहुत सुंदर सुंदर गुड़िया हैं। ये देखो, वाह। और ना ये देखो, ये क्या है? ये तो गप्पू सप्पू का भाई है। गप्पू सप्पू की भाई, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? ये देखो, इसके कितनी प्यारी प्यारी आंखें हैं, कितना बढ़िया लग रहा है। वाह, ये देखो, बहुत सुंदर। और ना ये देखो, ये क्या है प्यारे बच्चों? ये तो बहुत प्यारा बर्ड लग रहा है, कितना सुंदर लग रहा है। वाह, बहुत बढ़िया। और ना ये देखो प्यारे बच्चों, ये क्या है प्यारे बच्चों? बहुत बढ़िया। ये तो बहुत प्यारा गुड़िया है, कितना सुंदर गुड़िया लग रही है। ये देखो, वाह, बहुत जबरदस्त, बहुत बढ़िया। और ना ये देखो, ये तो बहुत प्यारा खिलौना है प्यारे बच्चों, कितना सुंदर लग रहा है, बहुत जबरदस्त, बहुत बढ़िया। ये देखो, वाह, ये तो बालू है। चलो प्यारे बच्चों, जल्दी से हमारी वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। ये देखो, ये तो बिल्ली बिल्ली म्याओ म्याओ है, कितना बढ़िया है। वाह, बहुत सुंदर। और ना ये देखो, ये क्या है प्यारे बच्चों? वाह, ये तो बहुत प्यारा ट्रेन है, कितना सुंदर लग रहा है। वाह, बहुत जबरदस्त, बहुत बढ़िया, कितना प्यारा लग रहा है। वाह। और ना ये देखो, ये क्या है प्यारे बच्चों? ये तो रेसिंग वाला कितना खूबसूरत कार है, कितना जबरदस्त है। वाह, बहुत बढ़िया। और ना ये देखो प्यारे बच्चों, ये क्या है? वाह, ये तो पुलिस वाला कितना प्यारा खिलौना है, कितना बढ़िया कार है। इसमें तो सारे पुलिस वाले बैठी हुई। ये देखो, फौजी, कितने प्यारे प्यारे फौजी हैं इसमें। वाह, बहुत जबरदस्त, बहुत बढ़िया। और ना ये देखो, ये क्या है प्यारे बच्चों? वाह, ये तो हवाई जहाज है, कितना सुंदर हवाई जहाज है प्यारे बच्चों। ये देखो, कितना नीले सा जैसा है, कितना बढ़िया लग रहा है। वाह। और ना ये देखो, बहुत सुंदर वाइट कलर का, कितना प्यारा खिलौना है प्यारे बच्चों, कितना बढ़िया लग रहा है। वाह, बहुत जबरदस्त, बहुत बढ़िया। और ना ये देखो प्यारे बच्चों, वाह, ये तो बहुत सुंदर प्यारा खिलौना है, कितना प्यारा खिलौना है, बहुत जबरदस्त कार है। वाह, बहुत बढ़िया। और ना ये देखो प्यारे बच्चों, ये क्या है? ये तो बालू रानी की बहन है। बालू रानी की बहन, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? हाँ हाँ, मुझे यहाँ पर एक खिलौना चाहिए है। ओ नो, ये देखो, इसकी कितनी प्यारी टोपी है। चलो बालू रानी की बहन, मैं आपको एक खिलौना देता हूँ। जी ले जाओ, तुम कितना प्यारा बुलडोजर है ये, तुम ले जाओ घर और इसके साथ खेलो जाकर। बाय बाय।